रॉयल इनफील्ड कंपनी मोटरसाइकिल के साथ साथ लाइफस्टाइल एसोसरीज बनाती है। 30 डेज 30 स्टोरीज में आपका स्वागत है। वैसे तो बहुत सी कंपनियां मार्केट में, लेकिन ये सेफ्टी एंड राइडिंग एसोसरीज को एंगेजमेंट बना देती है, जैसे जैकेट्स, बैकपैक्स, हेलमेट्स, ग्लव्स। इनको वो लोग खरीदते हैं जिनके पास रॉयल इनफील्ड की बाइक्स नहीं होती, क्योंकि इनसे वो लोग लगभग 42% से, जिससे कंपनी का ट्रस्ट बढ़ता है और कंपनी का मार्केट में डिमांड ज़्यादा हो जाता है, इससे वो लोग ज़्यादा मुनाफा कमाते हैं। सो सब्सक्राइब दिस मोस्ट स्टोरी।